बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मियाँ गोट फार्म से मियाँ उमर साहब का सलाम। हाँ, ईद के बाद पहली दफ़ा बकरियों को बाहर लेकर अभी मेरे पास रह गए जनाब 2 बकरियाँ, 2 उनके बच्चे ले लिया और एक ये बकरा छोटा 4-5 महीने का। ये जनाब मेरे पास जो ईद के लिए जानवर थे वो तो मैंने सेल कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अभी ये हमारी मलकानी है जो मलकों से ली थी, बड़ी मलकानी, ये इसकी बेटी है छोटी मलकानी, और वो बूढ़ी बकरी है। ये हम लेकर आए हैं पर बूढ़ी हो गई है, इसकी हड्डियाँ निकली हुई हैं। ये बूढ़ी बकरी है, ये बूढ़ी बकरी की बच्ची है। ये मेरा पोला, इसका नाम हमने पोला रखा हुआ है। बकरा ये हर किसी के साथ चला जाता है, घर पीछे जो इसको उठाता है उठ जाता है और उसके साथ चल पड़ता है। और बड़ा प्यारा मौसम है जनाब शमसपुर का। अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, बारिश बनी है और हवा ठंडी ठंडी चल रही है। बहुत प्यारा मौसम है अल्हम्दुलिल्लाह, मज़ा आ गया आज तो। बकरियों को लेके निकला हूँ सैर कराने, खुद भी सैर कर रहा हूँ, बकरियों को भी करा रहा हूँ। हाँ भाई, अब देखें मैं इधर आके बैठूँ, ये मेरे पीछे आ गई हैं। हाँ बोले इधर आ, पोला मिंगना पे कर दे उन तक क्या मैं बह गया थे वापस चले चले उन्हें मैं घर जाना, मैंने मेरे पीछे पीछे होना सी। मामा ने नहीं हो पीछे खान लगी हैं। सुबह जाना मंडी, अल्लाह करा इंशाल्लाह कोई बकरे का बच्चा लभ जाए 3-4 महीने का अच्छे रेट का एक बच्चा लैके आना। और